अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ अरीब राशिद और मैं भी साथ हूँ। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो कि आज काफ़ी हवा वाला दिन है और जो कि बहुत अच्छा मौसम है आज को। तो ये वाला मौसम मुझे चाहिए। तो बहुत मतलब बहुत अच्छी हवा है और काफ़ी तेज़ हवा भी है। तो आज को बहुत विंडी डे है, क्लाउडी डे भी है। तो क्योंकि टाइम भी अभी अच्छा है, तो लाइक पाँच तो हो गए हैं, तो इसलिए अभी काफ़ी मतलब अच्छा मौसम है। तो इसलिए काफ़ी हवा है यहाँ पर। तो चलो मैं आपसे बाद में मिलता हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो कि मैं बस यहाँ पर माउंटेन क्लाइंब कर रहा था और आगे जगह तो नहीं है, मगर नहीं सॉरी माउंटेन ही, छोटा सा हिल पब क्लाइंब कर रहा था। तो क्योंकि नेचर में वो भी इस सुकून मौसम में रहना लाइक थोड़ा सा लाइक माइंड को फ्रेश कर देता है। तो इसलिए सोचा कि कहीं हिल के ऊपर ही क्यों ना हाइक कर ली जाए। तो इसलिए सिर्फ यहाँ पर बस घूम रहा था, तो मतलब हाइक कर रहा था। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि पीछे भी लाइक आगे थोड़ी सी जगह ही है, और तो बस चिल कर रहा था इस हवा वाले मौसम में। तो चलो मैं आपसे बाद में मिलता हूँ। तो दोस्तों, मैं सिर्फ अभी यहाँ पर बैठा हूँ और जैसे कि आप देख सकते हो कि कितनी ज़्यादा हवा है। और तो ये लगातार हवा जो है अभी आधे घंटे से ज़्यादा हो गया कि मैं अभी बाहर हूँ। तो कब की चल रही है, तो कितना अच्छा मौसम है। तो कितना लाइक हवा में मुझे तो बहुत सुकून मिलता है। आपका तो नहीं मुझे पता, लेकिन मुझे तो हवा में बहुत सुकून मिलता है। तो चलो मैं आपसे बाद में मिलता हूँ। तो दोस्तों, मैं सिर्फ अभी यहाँ पर बस खड़ा था। तो पीछे आप जैसे कि आप पीछे देख सकते हो कि जो व्यू है वो काफ़ी मतलब अच्छा है। तो वो छिंगशा हाईवे है उस ब्रिज का नाम। तो तो अभी हवा तो अभी भी झूल रही है हवा। तो करीब 1 घंटा होने वाला है अभी जब से मैं बाहर हूँ। तो हवा भी कब की हो रही है। तो चलो मैं आपसे बाद में मिलता हूँ। तो दोस्तों, अभी सिर्फ थोड़ी सी हवा झूल रही है और नहीं, बहुत कभी रुकती है तो अब कभी ज़्यादा, कभी थोड़ी सी झूलती है। तो अभी जाके थोड़ी सी रुकी है। तो इसलिए अभी थोड़ी हवा थोड़ी सी कम हो गई है, मगर फिर भी अभी तक भी थोड़ी सी है। जैसे वहाँ देख सकते हो आप कि वहाँ अभी तक भी थोड़ी सी हवा हो रही है। इन ट्रीज़ को देख के पता चल जाता है। तो अभी थोड़ी सी फिर ज़्यादा हो रही है और फिर रुक जाती है हवा। तो इसका मतलब है कि रुक जाएगी, क्योंकि वैसे नॉर्मली इतनी हवा नहीं होती। क्योंकि जब आई थिंक मोस्ट ऑफ द टाइम सनी डे ही होता है अभी, क्योंकि मई आ गया तो इसलिए। मगर ये हवा वाला मौसम, मैं यही चाहूँगा कि ऐसे ही हवा का मौसम हो। तो अल्लाह से दुआ करनी चाहिए। तो चलो मैं आपसे बाद में मिलता हूँ। तो दोस्तों, मैं अभी घर जा रहा हूँ। तो मैं आपसे रात को मिलूँगा। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो कि वहाँ पता नहीं किसका जहाज़ पड़ा हुआ है। पता नहीं किसका जहाज़ पड़ा हुआ है। तो
प्लेन पड़ा हुआ है बस, जो वो बस उड़ता ही है, ऐसे ही फेंको तो ग्लाइड होता है जो। तो पिछली बार जब हम यहाँ आए थे तो देखा था कि एक वेलकम की एक रेरी परी थी और अभी किसी का जहाज़ भरा है। तो पता नहीं कभी कुछ परा होता है यहाँ पर, कभी कुछ परा होता है। तो कोई समझ नहीं आता इन लोगों को। तो चलो मैं आपसे बाद में मिलता हूँ। तो दोस्तों, अब अब आप ही बताओ कि आज विंडी डे नहीं तो और क्या है। कितनी विंड है आज को, तो इसलिए मैं काफ़ी मतलब मुझे अभी सुकून हो रहा है, क्योंकि लाइक मैंने आपको बताया था कि मुझे विंडी डे मतलब मुझे हवा वाला मौसम और क्लाउडी डे जो होता है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो इसलिए आज बहुत अच्छा एक विंडी डे है। तो चलो मैं आपसे बाद में मिलता हूँ। तो दोस्तों, अब आप ये भी पूछते होंगे कि मैं हमेशा इस जगह में आकर क्यों मैं हमेशा शूटिंग करता हूँ। हो सकता है ना पूछते हो, मगर फिर भी चलो आपको जवाब दे देता हूँ। तो मतलब हवा इस जगह में अगर हवा ना भी हो ना तो भी मुझे इस जगह में सुकून मिलता है। तो सोचो अभी हवा भी है इस जगह में, तो फिर इसलिए ये वजह है कि रात को इस जगह में आता हूँ। और वैसे भी इस टाइम में कोई इतना होता नहीं है इस जगह में। सुबह को थोड़े होते हैं इंसान, कभी कभी बहुत होते हैं, तो इसलिए पब्लिक के सामने तो व्लॉग नहीं करनी होती। तो ये वजह है कि रात को ही इस जगह में ज़्यादातर आता हूँ, क्योंकि ये जगह बहुत अच्छी है, मतलब खुली जगह है, तो इसलिए मुझे यहाँ सुकून मिलता है काफ़ी। तो चलो मैं आपसे बाद में मिलता हूँ। तो दोस्तों, मैं अभी घर जा रहा हूँ। तो सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि आज को काफ़ी हवा वाला दिन था। तो विंड जो मेरा मतलब जो हवा है वो चलती रही है घंटों तक। तो सुबह को भी थी और अभी जब नीचे गया था तो अभी भी थी। तो क्लाउडी डे भी था और आज को काफ़ी अच्छा दिन था। तो चलो मैं आपसे अगले ब्लॉग में मिलूँगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।